अरे क्या हो रहा है यहाँ पे? यार ये मैंने ना अपनी सारी प्रॉपर्टी डोनेट करने की सोची है और सब दान वान करके हम लोग वृंदावन चले। क्या? मैं नहीं जाऊंगी वृंदावन। तुमने मुझसे बिना पूछे अपनी प्रॉपर्टी दान करने की सोची है कैसे? देखो अब तो कर दी है, तुम्हें चलना है मेरे साथ तो चलो, ये तो कोई बात नहीं। राधे राधे। एक बात का भाई ध्यान रखना कि ये जो भी चीज़ें मैं डोनेट कर रहा हूँ ना, ये सब विकलांग बच्चों की पढ़ाई के लिए यूज़ में आनी चाहिए, ठीक है? वे कैसा है? 5 साल हो गए यार तेरे से मिले। क्या हो गया, परेशान लग रहा है यार? कमाई है नहीं इतनी, बीवी परेशान करती रहती है।